صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال قدما عبد حتى يسأل عن خمس عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه إلى آخر الحديث أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگان محترم، سامعین گرامی اور خواتین اسلام، اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل، اس کا احسان کہ اللہ تبارک و تعالی نے رمضان جیسا مقدس مہینہ ہم سب کو عطا فرمایا، اور اس مہینے کے اندر اللہ نے بے شمار برکتیں رحمتیں رکھیں. اس مہینے کے ایک عشرہ اس کا رحمت والا عشرہ اور دوسرا مغفرت والا عشرہ اور پھر تیسرا جہنم سے آزادی اور خلاصی والا عشرہ. اور رمضان کے اس مبارک مہینے کو اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کی مغفرت اور بخشش کا ایک بہترین ذریعہ بنایا، اور خصوصیت کے ساتھ اس کے آخری عشرے میں اللہ نے اپنی رحمت کے دروازوں کو پوری طرح کھول دیا. جہنم سے جہنمیوں کا آزاد کرنا، یہ اللہ کا ایک بہت بڑا رحم اور کرم کا فیصلہ ہے. یہی وہ چیز ہے جس کے لیے پوری زندگی محنت کی جاتی ہے. ہمارا عمل، ہماری کوشش، ہماری محنت، اس کا پورا خلاصہ جہنم سے چھٹکارا ہے. اس لیے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازَ، کہ جس آدمی کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں اس کے لیے داخلہ مقدر کر دیا گیا، فقد فاز، تو وہ آدمی کامیاب ہو گیا. تو جہنم سے بچ کر جنت میں داخل ہو جانا، یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا فیصلہ ہے. اسی فیصلے کے لیے ساری کوششیں ہو رہی ہیں. اللہ رب العزت رمضان کے آخری عشرے میں یہ فیصلہ سناتے ہیں تو اللہ کا یہ بہت بڑا کرم ہے، اور ان گنت، لا تعداد انسانوں کو، جہنمیوں کو اللہ رب العزت اس آخر عشرے کی برکت سے جہنم سے خلاصی نصیب کرتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو بھی جہنم سے چھٹکارا نصیب فرمائے، اور اس کی مبارک اور پاکیزہ خوبصورت جنت میں ہم سب کے لیے داخلہ مقدر فرمائے. آمین. تو پورا رمضان اپنی جگہ رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے، لیکن آخری عشرہ اور کہیں زیادہ رحمت والا ہے. اس میں اللہ کی رحمت اور زیادہ جوش میں آ جاتی ہے. خصوصیت کے ساتھ آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ نے شب قدر کو رکھا. جیسے ہم یہ حدیثیں سن بھی چکے ہوں گے اور جانتے بھی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اعلان فرمایا کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کے اندر ایک ایسی رات رکھی ہے جو ہزار مہینوں سے افضل ہے، اور تم اسے اس مہینے کے آخری عشرے میں، بلکہ آخری عشرے کی تاق راتوں میں اسے تلاش کرو. تو آخری عشرے کی تاق راتیں یہ شب قدر کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں. تو ان راتوں میں جو شخص عبادت کرے گا وہ شب قدر کو پائے گا، اور جس کو شب قدر نصیب ہو گئی گویا اس کی پوری زندگی کا اجر و ثواب اسے نصیب ہو گیا. ایک رات ہزار مہینوں سے افضل ہے، جس کا حساب لگا کر علماء نے بیان فرمایا کہ تقریباً 84 سال
80 पर 4 साल का इसका तकरीबन हिसाब बनता है, तो जिस आदमी की उम्र 80 साल या उससे कुछ ज़्यादा हो, उसे एक रात नसीब हो गई और वो उसकी इबादत अल्लाह के दरबार में कबूल भी हो गई, तो फिर समझिए कि पूरी ज़िंदगी इबादत का अजर व सवाब उसे नसीब हुआ। तो ये बड़ी बरकतों वाली रातें हैं, बड़ी रहमतों वाली रातें हैं। लेकिन यहाँ इस मौके पर अर्ज़ ये करना है कि अल्लाह ने ये ज़िंदगी हमें बहुत कीमती अता फरमाई है। ज़िंदगी का एक एक लम्हा हमारे लिए बहुत कीमती है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास पहुंचकर हमें इसका हिसाब भी देना है। ज़िंदगी अपने तौर पर गुजर जाएगी, आदमी चाहे जैसे गुजारे वक्त तो गुजरता रहेगा, इसका एक एक सेकंड आगे बढ़ रहा है और गुजरा हुआ सेकंड वापस पीछे पलट कर कभी नहीं आता। ये गुज़र गया तो बस गुज़र गया और ज़िंदगी ख़त्म हो गई, लेकिन ज़िंदगी के लम्हात बहुत कीमती हैं। जैसे हम रमज़ान में इसके औकात को, अगर हकीकत में इसकी क़दर व कीमत को जानें, तो इसके औकात की हम कदर करेंगे, एक एक लम्हा इसे इबादत में गुजारेंगे, एक एक लम्हा इसे अच्छे और नेक कामों में गुजारने की कोशिश करेंगे। न समझने वालों के लिए तो फिर हर चीज़ बराबर है। तो ये ज़िंदगी बहुत कीमती है। यहाँ से चले जाने के बाद अल्लाह के पास जब हमारी हाज़िरी हो जाएगी, हमारी सांस बंद हो जाएगी, तो फिर अब कोई चीज़ पलट कर वापस नहीं आ सकती। वाकियात में लिखा है कि एक बादशाह का एक बहुत बड़ा बाग था, बहुत बड़ी ज़मीन थी उसकी, बहुत बड़ा बाग था उसमें, और मुख्तलिफ किस्म के फलों के दरख्त उसमें लगे हुए थे। वो भी एक एक ज़मीन का हिस्सा एक एक फलों का बाग था। गोया समझिए कि यूँ कि 1,000 एकड़ पर उसकी ज़मीन है और हर 100 एकड़ पर एक एक फल के दरख्त लगे हुए हैं, किसी में जाम के, किसी में आम के, किसी में अंगूर के, किसी में अनार के। इस तरह उसका एक बहुत बड़ा फैला हुआ बाग था। बादशाह ने ऐलान किया कि इस बाग में जाकर कौन मेरे लिए इसमें सबसे बेहतरीन फल तोड़ कर लाएगा, मैं उसे बेहतरीन इनाम से नवाजूंगा और कीमती इनाम से उसे नवाजा जाएगा। तो कोई शख्स खड़ा हुआ उसका, उसके खादिमों में से, और उसने कहा मैं लेकर आऊँगा। तो बादशाह ने कहा ठीक है, एक चीज़ का, दो बातों का ख्याल रखना। एक, जो भी फल उसमें से तोड़ा जाए वो बिल्कुल लजीज और बिल्कुल पक्का और कायदे का होना चाहिए, अधकच्चा बदमज़ा ऐसा नहीं होना चाहिए। हर जगह के फल से ऐसे फल थोड़े जाएं जो बिल्कुल उम्दा और लजीज हों, पके हुए हों, बिल्कुल खाने के काबिल और बेहतर हों। और दूसरी पाबंदी ये है कि एक बाग में से जब गुज़र जाएं तो दोबारा वापस उसमें पलट कर नहीं आ सकते। फल अच्छे तोड़े जाएं लेकिन एक मर्तबा जब वहाँ से गुज़र गए तो वापस उसमें पलट कर नहीं आ सकते। अब वो ग़ुलाम तैयार हुआ, अब वो टोकरी लेकर अपनी तैयारी के साथ उसमें निकला। पहली जगह में, पहली ज़मीन में पहुंचा, उसने देखे फल बहुत अच्छे हैं, लेकिन हो सकता है इससे आगे और अच्छे हों, तो वो आगे बढ़ा। आगे गया तो वहाँ भी फल अच्छे थे, उसने देखा इसके आगे और अच्छे हो सकते हैं, अभी नहीं आगे ले लेंगे। इसी तरह और तीसरी मंजिल पर पहुँचा, वहाँ भी उसने बहुत उम्दा, बहुत अच्छे, बहुत पके हुए खूबसूरत फल देखे, लेकिन इसलिए नहीं तोड़ा कि और आगे चलेंगे, हो सकता है वहाँ और अच्छे मिल जाएं। चलता गया, चलता गया, चलता गया, बाग के आखिरी किनारे को पहुँच गया। वहाँ जब पहुँचा तो देखा कि दरख्तों पर फल ही नहीं है, दरख्तों में फल ही नहीं है। हो सकता है उसके फल सूख गए हों, या हो सकता है उसके फल तोड़ लिए गए हों, यह हो सकता है अभी उसका मौसम न आया हो, लेकिन फल नहीं थे। अब जब पहुंचा तो सिवाय अफसोस के उसके पास कुछ नहीं था कि अच्छे अच्छे फल छोड़कर मैं वहां से गुजर गया, बादशाह की शर्त है कि वापस पलट कर नहीं आ सकते। तो इस तरह जिंदगी की हिर्स में और जिंदगी की चीजों के पीछे हम इस तरह दौड़ लगा रहे हैं, ऐसे गुजर रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं कि बस यही सब कुछ है,
और आगे और आगे और आगे, एक दलदल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, और यूं फंसते चले जा रहे हैं, यूं फंसते चले जा रहे हैं कि फिर वापस वहां से पलट कर आना भी नहीं है, ना हम बच सकते हैं ना पलट कर वापस आ सकते हैं। और जिंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह के पास इसका हिसाब हमें देना होगा। ला तज़ालु क़दमा अब्दिन हत्ता युसअल अन खमसिन, पांच चीजों के बारे में जब तक किसी आदमी का सवाल न कर लिया जाए उस वक्त तक उसके कदम हट नहीं सकते। और उलमा ने लिखा है मैदान महशर में क़यामत के मौके पर जब इंसान की पेशी होगी, हम सब की हाजिरी होगी अल्लाह के सामने, तो उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ताला बराह रास्त गुफ्तगू करेंगे, अल्लाह ताला बराह रास्त गुफ्तगू करेंगे, डायरेक्ट अल्लाह से गुफ्तगू होगी, कोई फासिला नहीं, कोई वास्ता नहीं, कोई ज़रिया नहीं, इनको बोलकर उनके ज़रिए से सुनाया जाए, उनसे पूछकर उनके ज़रिए से बात बताई जाए, कुछ नहीं, सीधे सीधे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बात करेंगे, गुफ्तगू करें। क्या आलम होगा, कैसे हम गुफ्तगू कर सकेंगे, अल्लाह के सामने खड़े होने की हिम्मत और जुरत हमें कैसे होगी। इसीलिए कुरान में कहा गया वलिमन खाफ मकाम रब्बिही, वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, ये डर उसके अंदर पैदा हो जाना कि अल्लाह के सामने मुझे खड़ा होना है, अल्लाह के सामने मुझे हाजिर होना है, इस डर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे क्या करेंगे, जन्नत से नवाजेंगे। और फमन खाफ व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा, और जो शख्स इस बात का खौफ रखता है, डर रखता है कि अल्लाह के सामने मुझे खड़ा होना है, अल्लाह के सामने मुझे हाजिर होना है, व नहा नफ्स अनिल हवा, और अपने नफ्स को उसने ख्वाहिशात से रोक लिया और बचा लिया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए जन्नत अता फरमाए। तो क़यामत के मौके पर हम सब की हाजिरी अल्लाह के सामने रूबरू होगी और कोई चीज़ उसमें आड़ नहीं होगी, वहाँ सवाल व जवाब किया जाएगा, अल्लाह खुद सवाल करेंगे, बंदे को खुद जवाब देना पड़ेगा ऐसे वक्त में। और फिर मंजर कैसा होगा, दाहिनी तरफ उसके गोया नेक आमाल रखे हुए गए, इधर मुड़े तो नेक आमाल नज़र आएंगे, बाईं तरफ मुड़े तो बुराइयाँ उसकी नज़र आएंगी, सामने देखा जाए तो जहन्नम की आग दहकती हुई होगी। इस मंजर में, इस माहौल में खड़े होकर उसे अल्लाह के सामने जवाब देना है। ऐसे वक्त में अल्लाह के सामने अगर हम कुछ गलत भी बोलना चाहें तो हमारी ज़बान काम नहीं कर सकती। तो एक एक ज़िंदगी का लम्हा वहाँ हमें याद आता है, लेकिन हम पलट कर वापस नहीं आ सकते। ये ज़िंदगी अल्लाह की तरफ से बहुत कीमती ज़िंदगी है, और ज़िंदगी का एक एक लम्हा कीमती है, खुसूसन रमज़ान का ये महीना, रमज़ान के अंदर भी आखिरी अशरे के ये दिन, इनकी अगर हम कदर कर लें तो पिछले दो अशरों में होने वाली कुछ कमी बेशी भी अगर है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माफ़ करते हैं और अल्लाह की तरफ से उसकी माफ़ी के फ़ैसले होते हैं। और वैसे हर चीज़ में एतबार इख्तिताम का होता है, आखिर जब अच्छा होता है तो अल्लाह ताला पिछले को ख़त्म कर देते हैं, पिछले को माफ़ कर देते हैं, ये नहीं देखा। इसीलिए हदीस में मना भी किया गया, इससे रोका गया, सख्ती के साथ ताकीद की गई कि किसी आदमी की पिछली ज़िंदगी की बुराइयों को देखकर उसे ताना नहीं देना चाहिए कि तुम्हें मैं जानता हूँ कि तुम कैसे थे, तुम्हारे माजी को मैं जानता हूँ, तुम्हारी पिछली ज़िंदगी मुझे मालूम है कि तुम कैसे थे और अब बड़े मुल्ला बने फिर रहे हो। इस तरह का ताना देना और ऐसी किसी चीज़, ऐसे किसी ऐब, ऐसे किसी गुनाह जो उसकी पिछली ज़िंदगी में था लेकिन अब नहीं है, उसने तौबा भी कर ली, अल्लाह से सच्ची माफ़ी मांग ली, अब वो सुधर चुका है और सही रास्ते पर आ चुका है, अब अगर हम उस हवाले से उसे ताना देते हैं तो हदीस में आता है अल्लाह तबारक व ताला ताना देने वाले शख्स को मौत से पहले उस गुनाह में मुब्तला कर देते हैं। अल्लाह हम सब की उससे हिफाजत फरमाए। इसलिए जब अल्लाह ताला पिछला माफ़ कर रहे हैं, देखिए कुफ्र माफ़ हुआ, शिर्क माफ़ हुआ, बुत परस्ती माफ़ हुई, और फिर आग की पूजा माफ़ हुई, सौ सौ कत्ल माफ़ हुए, बदकारियां जिना माफ़ हुए, छोटे बच्चों को बच्चियों को जिंदा दरगोर करने वाले लोगों के गुनाह माफ़ हो गए, कैसी कैसी पिछली ज़िंदगी की गलतियां और गुनाह, इससे ख़तरनाक और क्या गुनाह हो सकते थे।
सबसे बड़ा जुर्म तो कुफ्र है, शिर्क है। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, सबसे बड़ा जुल्म है। और इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, शिर्क को अल्लाह ताला माफ़ नहीं करते, लेकिन तौबा कर लिया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माफ़ करते हैं। जब वो चीज़ ख़त्म हो गई बिजली, अल्लाह खुद उसे माफ़ कर रहे हैं, एक नया दफ्तर उसका खोला जा रहा है, तो मैं और आप कौन हो सकते हैं जो उसे पिछली ज़िंदगी का ताना दें। इसलिए इस पर अल्लाह को बहुत गुस्सा आता है। अल्लाह तबारक व ताला ऐसे शख्स को क्या कर देते हैं, उसी गुनाह में मुब्तला कर देते हैं। तो आदमी की पिछली ज़िंदगी ये नहीं देखी जाती, अब क्या हुआ ये देखा जाता है। इसलिए आखिर अच्छा बनाने की फ़िक्र करना। और जैसे जैसे अब मौत के करीब इंसान आगे बढ़ता जाता है, यानी उम्र आगे बढ़ रही है और आदमी की ज़िंदगी वो अपनी ज़िंदगी से दुनिया से दूर हो रहा है, आखिरत से करीब हो रहा है, तो फिर इसके अंदर उसकी फ़िक्र और उसकी तैयारी ज़्यादा होना चाहिए। इसलिए कि अब इख्तिताम है, अब आखिर है, ये अच्छा हुआ तो सब अच्छा हुआ। सुबह से हम भूखे प्यासे रहे, रोज़ा हमने रखा और रखने की भरपूर कोशिश की, और इफ्तार से 10-15 मिनट पहले हमने उसे तोड़ दिया तो क्या हुआ। जानबूझकर अगर तोड़ा तो तब तो कफ़ारा भी लाजिम आ जाएगा। कफ़ारा ऐसे होगा कि 60 रोज़े मुसलसल रखने पड़ेंगे, एक रोज़ा जानबूझकर तोड़ देने के जुर्म में, उसके पादाश में। जो रोज़ा हमने सुबह से शाम तक रखा, 10-15 मिनट पहले उसे ख़त्म कर दिया तो ये नुकसान होगा। तो इसलिए ये आखिरी अशरा है, आखिरी आखिरी दिन हमारे गुजर रहे हैं रमज़ान के। इन दिनों में हमें ज़्यादा फ़िक्र के साथ, ज़्यादा एहतमाम के साथ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इन दिनों में शद्द मीज़रहु, कि आप अपनी लुंगी को मज़बूत बांध लेते थे। हज़रत शेखुल हदीस ज़करिया साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा है इस पर, इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक मतलब तो यह है कि काम के एहतमाम की तरफ इशारा है, कि आदमी जब कोई अहम और बहुत ही ज़्यादा काबिल तवज्जो काम करना चाहता है तो सबसे पहले अपने कपड़े संभाल लेता है कि कहीं सतर ना खुल जाए, कहीं कपड़ा ना दरमियान में आड़ आ जाए, और कपड़े की वजह से कहीं काम में खलल ना हो जाए। कोई वज़नी चीज़ उठाई जा रही हो तो उससे पहले आदमी अपने आप की हिफाजत कर लेता है कि महज मेरे किसी कपड़े की वजह से या मेरी किसी हिफाजत की वजह से वो वज़नी चीज़ हाथों से छूट ना जाए, कोई हादिसा पेश ना आ जाए। तो हर मोहतम विशान काम, हर काबिल तवज्जो काम, उसके लिए इस तरह का अमल किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस तरफ इशारा है कि अब जब आखिरी अशरा शुरू हो रहा है तो आप उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जो हो जाते थे। और दूसरा इशारा तो यह है कि आप उन दिनों अपने अजवाज मुतहरात से बिल्कुल बिस्तर से अलहदगी कर लेते थे। इसकी तरफ इशारा है कि अब यह पूरा अशरा बस अल्लाह की इबादत है, अल्लाह के सामने हाजिरी है। इस फिक्र में तो अर्ज ये करना था, बात ये चली थी कि अल्लाह ने जो ज़िंदगी दी है हमें, ये ज़िंदगी बहुत कीमती है, इसके लम्हात बहुत कीमती हैं, और ख़ुसूसन ऐसे मुबारक दिनों में जब हमें मौका मिल रहा है अल्लाह की तरफ से, तो इसकी एक एक सांस कीमती है। इसीलिए हदीस में फरमाया गया कि जिसे रमज़ान नसीब हुआ फिर भी उसकी बख्शिश न हुई तो इससे बड़ा महरूम नहीं है। और हज़रत जिब्राईल ने फरमाया कि इसकी महरूमी पर हज़रत जिब्राईल ने गोया बद्दुआ फरमाई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन फरमाई। तो इसलिए इन दिनों में हमें इबादत का खुसूसी अहतमाम करना, खुसूसन इसमें शब कदर है। और हो सकता है, हो सकता है, बहुत से उलमा ने आज की इस रात को जो 27वीं शब कहलाती है, आज की इस रात की तरफ बहुत ज़्यादा रिवायतों में इस बात की तरफ इशारा मिला है कि इसमें शब कदर होने के ज़्यादा इम्कान रहते हैं। लेकिन ये नहीं कहा जाएगा कि यही शब कदर है, ज़्यादा इम्कान हो सकते हैं। तो हम खुसूसी तौर पर इसमें अहतमाम करें और अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। यहाँ रुक कर एक बात अर्ज़ कर दूँ कि हर ऐसे अहम मौके पर इस्लाम ने हमें तौबा और इस्तिग़फ़ार सिखाया है। हम अंदाज़ा करके देखें कि माफ़ी कितनी बड़ी चीज़ है, अल्लाह से तौबा करना, अल्लाह से माफ़ी मांगना, ये कितना बड़ा काम है। हज जैसी इबादत, दुनिया के कोने कोने से लोग सफ़र करके, मेहनत, मुजाहदा और मशक्क़त करके हज के लिए पहुंचते हैं, और हज का सबसे अहम तरीन रुकन वो अरफात है, अरफात की हाज़िरी है। और अरफात में क्या इबादत है, वहाँ न तवाफ है, न सही है, न कोई और दूसरा अमल है, न ख़ास मखसूस उसकी कोई इबादत है,
कोई नमाज नहीं, कोई कुछ नहीं, बस ये कि असर की नमाज के बाद से लेकर मगरिब यानी गुरूब के दरमियान, सूरज गुरूब होने तक तौबा और इस्तगफार, अल्लाह से माफ़ी मांगो, अल्लाह से इस्तगफार करो। ये छुट गया तो हज नहीं। दूसरी चीज़ों के लिए कुछ ना कुछ बदल मिल सकता है, आपने दम दे दिया, आपने वो कर दिया, आपने ये कर दिया, लेकिन जिसका अरफा छूट गया उसका हज ही नहीं। फिर दोबारा आओ, अगले साल आओ, फिर इसकी कज़ा करो। और इबादत क्या है ऐसी जगह पर हाजिरी की? सिर्फ इस्तग़फ़ार, तौबा, अल्लाह से माफ़ी, अल्लाह से गिड़गिड़ाना, ये अल्लाह को बहुत पसंद है। इसीलिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल फरमाया कि अगर पता चल जाए कि शब कदर है तो फिर उसमें क्या इबादत करना चाहिए, ऐसी ऐसी कोई इबादत नहीं सिखाई गई, सिखाने वालों ने बहुत कुछ सिखा दिया अपनी तरफ से कि एक पैर पर खड़े होकर लंबी नमाज पढ़ी जाए, एक रकात में इतने इतने सूरे पढ़े जाए, और फुलां किया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बिल्कुल चहीती ज़ौजा को, अपनी महबूब बीवी को, जिनके सवालात से उम्मत को इतने मसाइल मिले, इल्म का एक दफ्तर निकल गया सहाबा में। मर्द सहाबा में भी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा सबसे ज़्यादा हदीस रिवायत करने वाली रावियों में शुमार होती हैं, औरतों में तो हैं ही। अल्लाह ने कैसा शर्फ दिया था, तो कैसे कैसे सवालात किए, कैसे कैसे मसाइल आपके ज़रिए से हल हुए, उम्मत को मिले। आपके इस अहम सवाल पर पैगंबराना जवाब ये होता है कि जब तुम्हें पता चल जाए तो ये दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्नी, ऐ अल्लाह आप माफ़ करने वाले हैं और माफ़ी को बहुत पसंद करते हैं, फ़ाफ़ु अन्नी, लिहाजा मुझे माफ़ कर दीजिए। इसकी अहमियत देखिए, इस्तग़फ़ार की, तौबा की, माफ़ी की। अल्लाह को जो पसंद है वो बस यही अदा पसंद है कि बंदा माफ़ी मांगता रहे। इस वक्त खुसूसन हमारी नौजवान नस्ल से इस बात की गुजारिश करना ज़रूरी समझा जाता है कि नौजवान अपनी इस जवानी की कीमत को समझें कि ये उम्मत का मुस्तकबिल है और ख़ुद हमारी जवानी हमारी ज़िंदगी का मुस्तकबिल है। नौजवान तबका उम्मत का मुस्तकबिल है, लेकिन नौजवान के लिए उसकी जवानी ख़ुद उसका मुस्तकबिल है। ये अगर सही गुजर गई तो फिर अगली ज़िंदगी उसकी सही राह पर रहेगी। इसलिए जवानी की हिफाजत, जवानी के आमाल की हिफाजत, अल्लाह ताला ऐसे जवानों को अपने अर्श का साया नसीब करते हैं जो अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं, जो अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ऐसे नौजवानों को अर्श का साया नसीब करते हैं, कैसे वक्त में, जबकि अल्लाह के अर्श के सिवा और कोई साया नसीब नहीं हो सकता, साया ही नहीं है। खैर, इसमें बात लंबी हो जाएगी कि मैदान महशर कैसे बरपा होगा, कैसे कायम किया जाएगा। कुरान में उसकी वजाहतें मिली हैं, हदीसों में उसकी वजाहतें मौजूद हैं कि एक चटियल मैदान है, कोई साया नहीं, कोई दरख्त नहीं, कोई ऊंच नीच पहाड़ और पत्थर और इस तरह की छुपने की जगह नहीं, एक चटियल मैदान है, मुसत्ता, एकदम लेवल, हर जगह से आदमी नजर आए, कोई छुप नहीं सकता, कोई बच नहीं सकता और कोई साया नहीं, तो जाएंगे कहाँ? तो वहाँ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के अर्श का साया नसीब होगा। वो सात किस्म के लोग हैं जिनमें से शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, ऐसा नौजवान आदमी जिसने अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में गुजारा है। तो नौजवानों के करने के काम ये नहीं कि ऐसी वैसी हरकतें करें। खुसूसन इस मौके पर यह बात अर्ज़ करना ज़रूरी समझता हूँ कि हम ऐसी हरकतें करें जिससे खुद तो बदनाम हो बल्कि इस्लाम भी बदनाम हो, ये काम हमारे लिए हरगिज़ हरगिज़ नहीं होना चाहिए। मैं मेरी ज़ात में अकेला आदमी हूँ, लेकिन जिस हुलिये में, जिस लिबास में, जिस नाम में और जिस लेबल में मैं जा रहा हूँ वो पूरे मज़हब को की नुमाइंदगी करता है। मैं अगर कोई गलत हरकत करूं तो पूरा मज़हब बदनाम होता है, पूरा इस्लाम बदनाम होता है। ये तो बहुत ही ज़्यादा बुरी हरकत हुई कि मैं तो बदनाम हुआ ही, साथ ही साथ मैंने मज़हब को भी बदनाम कर दिया। तो हमारे नौजवानों से ये गुजारिश है कि इस आखिरी अशरे को अल्लाह की तरफ से एक नियामत मुतरक्बा समझें।
और अल्लाह की तरफ से एक नियामत उज़्मा समझें, अल्लाह की तरफ से एक गनीमत समझें, और इसके एक एक लम्हे को अल्लाह से मनाने की कोशिश और फिक्र करें। हालात जो हमारे साथ इस वक्त चल रहे हैं, ये हालात अल्लाह की तरफ रुजू करने के लिए काफ़ी हैं, अल्लाह की तरफ रुजू करने के लिए काफ़ी हैं। तौबा और इस्तिग़फ़ार करना, माफ़ी मांगना, आन के आन में अल्लाह ताला हालात को बदल देते हैं, हालात को बदल देते हैं। हम ये ना सोचें कि अब ये कैसे होगा, कैसे किया जाएगा। देखिए, इतने दिन से पूरी तिजारतें, पूरे कारोबार, पूरी मुलाजमतें, सारी चीज़ें बंद पड़ी हैं, लेकिन अल्लाह का निज़ाम चल रहा है, कायनात चल रही है, कायनात का निज़ाम चल रहा है। खाने वाले खा रहे हैं, पीने वाले पी रहे हैं, सोने वाले सो रहे हैं, सबका अपना अपना काम बराबर से चल रहा है, अल्लाह का निज़ाम है। इंसान बहुत मुख्तसर खाता है, इंसान की ग़िज़ा और उसकी ख़ुराक बहुत मुख्तसर है, दो रोटी पर उसका पेट भर जाता है। जानवर इतने बड़े बड़े पेट वाले हैं कि उनको टनों का चाहिए, टनों का चाहिए। हाथी को गालिबन 1.5 टन की ज़रूरत पड़ती है रोज़ाना, जिसमें वो ज़ाया करता है, खाता है ज़्यादा से ज़्यादा 500 किलो, 2/3 वो ज़ाया करता है, 1/3 खाता है। अल्लाह कितने बड़े हैं, ऐसे कितने हाथियों को खिलाते हैं, उनकी कितनी ग़िज़ाएँ हैं। फिर समंदर में कैसी कैसी मखलूक़ात हैं। एक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा तो हम जानते हैं कि एक मछली ने पूरी मखलूक की एक वक्त की दावत को एक लुक़मे में कबूल कर लिया। तो समंदर में कितनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात हैं, सबको अल्लाह ताला खिला रहे हैं। इंसान तो मुख्तसर ग़िज़ा वाला है, लेकिन सारी मखलूक़ात में शायद सबसे हरीस है, और कोई मखलूक अपनी ग़िज़ा जमा नहीं कर रही है। जानवर चल रहा है, हमारे से बहुत ज़्यादा खा रहा है। घर में बकरे पालते हैं तो अंदाज़ा चलता है कि कितने बिंडे खा जाते हो, कितना चारा खा जाते हैं। घर में कुछ दूसरे जानवर पालते हैं तो उससे अंदाज़ा होता है कि कितनी ग़िज़ा इनकी होती है, लेकिन उनके पास स्टॉक करने का कोई निज़ाम ही नहीं है। इंसान है कि जमा कर रहा है, जमा कर रहा है, जमा कर रहा है, खाता कितना, 2 रोटी पर उसका पेट भर जाता है। जब खाकर वो सैराब हो जाए तो अब उसे बेहतर से बेहतर चीज़ भी पेश की जाए तो वो कबूल करने के लिए तैयार। तो फिर हम किस तरफ अपनी जवानी को लगा रहे हैं, अपने औकात को लगा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी को कीमती बनाने की कोशिश करना, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के सामने पेश करने के काबिल बनाने की कोशिश करना। ये ना सोचना कि फिर देखा जाएगा, और आगे देख लेंगे, और आगे देख लेंगे, अभी तो ज़िंदगी बहुत है, किसे पता किसकी ज़िंदगी कब ख़त्म हो रही है और अल्लाह ताला कब हमें वापस बुला लेगा। जवानी की इबादत अल्लाह को पसंद है। अब खुदा ना खास्ता जवानी हमने दीवानी गुजार दी, मस्तियों में गुजार दी, आयश में गुजार दी, और फिर ये सोचा कि जैसे उस गुलाम ने सोचा कि आगे बाग में देखेंगे और अच्छे फल मिल जाए, और अच्छे फल मिल जाए, लेकिन वापस पलट कर आना नहीं आए। खुदा ना खास्ता ऐसा हुआ। एक वाकया हमने सुना जब सफ़र हुआ था हमारा ऑरलैंडो में, कि एक दो तीन दिन पहले गालिबन हमारे पहुँचने से एक नौजवान का इंतकाल हुआ, 21-22 साल गालिबन उसकी उम्र। उस नौजवान ने कोई एक अच्छी कीमती बाइक ख़रीदी थी, बड़ी कीमती बाइक। वो बाइक शौक़ के लिए ख़रीदा, जब उसे गाड़ी से नीचे उतार कर पार्क किया जा रहा था तो किसी तरह फिसल कर वो गाड़ी खुद उसी के ऊपर पड़ गई और मर गया। मौत का कोई भरोसा नहीं है, कब किसकी ज़िंदगी ख़त्म हो रही है। इसलिए अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में और दीन में और दीन की चीज़ों में आगे गुजारने की और आगे बढ़ाने की फिक्र और कोशिश करना, इसलिए कि इसके बग़ैर अल्लाह तबारक व ताला हमारे कदम हटने नहीं देंगे। जिसमें सबसे पहले ये पूछा जाएगा, अन उम्री ही फी मा अफना, कि अपनी ज़िंदगी कहाँ गुजारी, ज़िंदगी कैसे गुजारी। जो गुज़र गया उसकी तरफ देखने की ज़रूरत नहीं, चाहे जैसा भी गुज़रा हो अल्लाह माफ़ करेंगे। आगे के बारे में ये फिक्र करना, पता नहीं कब मेरी मौत है, आगे के बारे में हम इंतज़ार नहीं कर सकते। गुजरे हुए की तरफ ज़्यादा हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, बस अल्लाह से माफ़ी मांगें, तौबा और इस्तिग़फ़ार करें और अल्लाह की तरफ रुजू करें। अब देखिए, ऐसे हालात में भी मुसलमानों के बाज़ ऐसे वाक़ियात और बाज़ ऐसी चीज़ें सुनने में और देखने में आ रही हैं जो मुसलमान कौम को शर्म से सर नीचा कर देती हैं। ये क्या वक्त है, कैसा मौका है। एक तो अल्लाह की तरफ से एक कहर बरपा है, दूसरी तरफ हर तरफ से इंसान अपनी ज़िंदगी और अपने माश और अपने दीगर तकाज़ों के सिलसिले में परेशान है, और तीसरा रमज़ान का मुकद्दस महीना है। ऐसे वक्त में भी मुसलमान ऐसी हरकतों में मुब्तला हों
जिसे देखकर शर्मिंदगी होती हो तो हमारे लिए बहुत अफसोस की बात है और हम इस बात की फिक्र में लगे हुए हैं कि ईद कैसी मनाई जाएगी, ईद का कैसे होगा। ईद की नमाज़, चलिए ईद की नमाज़ अल्लाह की इबादत है ज़रूर, लेकिन ये एक खुशी के मौके पर अल्लाह के दरबार में शुक्राना है। अब हम खुशी किस बात की मनाएं, किस बात पर हम अल्लाह के सामने खुशी का शुक्राना पेश करें। यहां तो हमें आंसुओं के साथ पेश करना है, अल्लाह के सामने आंसू बहाने हैं कि आखिर आप हमसे इतना नाराज क्यों हो गए, इतना गुस्सा क्यों हो गए, इतना गजब क्यों हो गए, गजबनाक क्यों हो गए कि सारी चीजें आपने बंद कर दी। मस्जिदें बंद हो गई, नमाजें बंद हो गई, तरावी बंद हो गई, जुमा बंद हो गए। अब पूछिए आप कितने मुसलमान ऐसे होंगे जिन्होंने कई कई जुमा से जुमा ही नहीं पढ़ी है। उम्मत को इस बात की फिक्र पैदा करने की जरूरत है। इन हालात में भी मुसलमान नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं, घरों में रहकर नमाज छोड़ी जा रही। अब तो और गोया बहाना मिल गया कि मस्जिदें बंद हैं तो घर में भी नमाज माफ, घर में भी नमाज माफ। सारी मेहनत और कोशिश के बावजूद मुसलमान 5 से 10% नमाजी न बन सके तो फिर अल्लाह की तरफ से रहमत के फैसले कब आएंगे। जुमा की तादाद 60 से 70% मुश्किल से हो रही है तो 30 से 40% मुसलमान जुमा भी नहीं पढ़ते। अब तो बहाने मिल गए, अब तो फतवे दे दिए गए, अब तो गुंजाइशें बता दी गई, अब तो उजर सामने आ गया। तो अब क्या करने लगे कि अब तो जुमा भी गई, जोहर भी गई, जुमा भी गई, जोहर भी गई, तरावी पता नहीं कितने पढ़ रहे हैं कितने नहीं पढ़ रहे हैं, अल्लाह बेहतर जाने। हाँ, दूसरा एक अच्छा पहलू भी ये है कि जो नहीं पढ़ते थे अल्लाह ताला ने उनको कुछ तौफीक दे दी, वो कुरान सीखने लगे, कुरान पढ़ने लगे, नमाज पढ़ाने लगे और अजान और इकामत सीखने लगे, कुछ सूरे याद करके उन्होंने उसे दुरुस्त करके उसे घर में जमात बनाकर नमाज पढ़ाना शुरू किया। अच्छा पहलू भी है, लेकिन एक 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 बड़ी तादाद ऐसी भी है जिन्होंने सुस्ती और गफलत में इसको गुजार दिया। अल्लाह हम सबको माफ़ फरमाए। तो नौजवान अपनी जवानी की कदर करें और अपनी जवानी को कीमती बनाने की कोशिश करें। सहाबा के बेशुमार ऐसे वाकयात हमारे सामने हैं लेकिन वक्त इसके लिए नहीं है। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु कैसे घराने के सहाबी हैं और कैसे घराने के नौजवान फर्जंद हैं, शहजादे हैं, जिनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी, उनका उठना बैठना, उनका रहना सहना, उनका कपड़ा लिबास, उनका खाना पीना, क्या आयश इशरत। लेकिन उन्होंने इसके लिए जो कुर्बानी दी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दर्जों को कहीं आगे बढ़ा दिया। तो ये है असल में, और मिसालें तो बहुत दी जा सकती हैं करीब की, हाल की और मौजूदा ज़माने की। कितने लोग अय्याशी के रास्तों को छोड़कर, मैदानों से हटकर वो ऐसे रास्ते पर आए हैं, अब उनको ज़िंदगी का सही और हकीकी मज़ा मिल रहा है। ज़िंदगी इस बात का नाम नहीं है कि अच्छा खा लिया जाए, अच्छा पहन लिया जाए और खूब पैसा कमा लिया जाए और खूब ऐश व इशरत में उसे लगा दिया जाए। ज़िंदगी असल में इस बात का नाम है कि अल्लाह और उसके पैसा है तो वो भी मुबारक, अल्लाह ताला ने सहूलतें दी हैं वो भी मुबारक, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक उसे। इसीलिए जो आखिर में जो सवालात होंगे उन सवालों में एक सवाल ये भी होगा, अन मालिही मिन अयना इक्तसबहु व फीमा अनफक़हु, कैसे कमाया और कैसे खर्च किया। मना इस बात से नहीं है लेकिन अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक चलना और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारना। तो नौजवानों से ये गुजारिश है कि ऐसी शिकायत का मौका हमें नहीं देना चाहिए, और जिससे इस्लाम बदनाम होता हो, उम्मत मुस्लिमा जिससे बदनामगी का शिकार होती हो और शर्मिंदगी से उनका सर नीचा करना पड़ता हो, ऐसी हरकतें हमें हरगिज़ नहीं करना चाहिए। ये आखिरी दिन कुछ हमारे पास बाकी रह गए हैं, हम इसमें अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करें और माफ़ी की भीख मांगें, और फिर जितना ज़्यादा हम तजर्रो करेंगे उम्मीद है अगले दिन उतने ज़्यादा हमारे लिए अच्छे और बेहतर हो सकेंगे और उसमें अल्लाह ताला खैर बरकत अता फरमाएंगे। अल्लाह से हमेशा हमारी यही उम्मीद रहना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्नमा अल उसरी युसरा, हर तकलीफ़ और तंगी के बाद अल्लाह ताला सहूलत और आसानी ज़रूर अता फरमाते हैं। एक मोमिन मुसलमान को इसका पक्का यकीन और अकीदा रखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाल्लाह इसके बेहतर नतीज हमें अता फरमाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए और जवानी के बेराह रवि से अल्लाह हम सब की हिफाजत नसीब फरमाए। एक चीज़ और याद आ गई कि वक्त है बिल्कुल के वक्त बहुत ज़्यादा होने की वजह से
वक्त ज्यादा होने की वजह से हमारे नौजवान इस वक्त को बेहुदा चीज़ों में ज़ाया कर रहे हैं। मोबाइल फ़ोन तो इतना मसरूफ़ हो गया और उसकी मुख्तलिफ चीज़ों में इतना मुनहमिक हो गए, मसरूफ़ हो गए। हाँ, जो चीज़ पहले नहीं देखते थे, नहीं खेलते थे, नहीं इस्तेमाल करते थे, वो सब आने लगा। ये सब हमारे लिए बिल्कुल मुनासिब चीज़ नहीं है। हमें इससे बहुत एहतियात करना है और बहुत बच कर चलना है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए और हमें सही समझ नसीब फरमाए, ऐसे मौक़ों से हमें सही फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। तो सवालात मुख्तलिफ़ किस्म के लोग करते हैं कि ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। तो उसमें एक सवाल ये भी पूछा जा रहा है कि लूडो खेल सकते हैं। ये मैं बहुत पहले की बात बता रहा हूँ, जब लॉकडाउन सख्ती के साथ चल रहा था, माहौल बिल्कुल नासाजगार हालात चल रहे थे, माहौल बिल्कुल सही नहीं था। ऐसे वक्त में जबकि मैसूर रेड जोन में था, शहर मैसूर जो है बिल्कुल इस बीमारी और कोरोना वायरस के इसके अंदर बहुत सख्ती के साथ इसमें ये चल रहा था, ऐसे वक्त में लोग पूछ रहे हैं कि वो कैसा है, और कोई पूछ रहा है कि चेस खेलना कैसा है, और कोई पूछ रहा है कि कैरम बोर्ड खेलना कैसा है। हाँ भाई, ये आपकी अपनी बात है, मैं यहाँ उसके बारे में कोई जवाब देना नहीं चाहता हूँ। ये आपकी अपनी बात है, अपने घर की बात है। आदमी की वक्ती तफरी होती है, कुछ दिल बहलाने की बात होती है कि बैठे बैठे आदमी बहरहाल उगता जाता है, ये अलग बात है। लेकिन ये कि आप इसे मशगला बना लें और वक्त गुजारने का एक ज़रिया बना लें, बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात। अल्लाह की तरफ रुजू करना, अल्लाह से माफ़ी मांगना और अल्लाह से तदर्रो करना, ये ऐसा वक्त था हमने उसे खेल कूद में अगर ज़ाया कर दिया, लहव लाइब में अगर ज़ाया कर दिया, फिर ज़िंदगी वो पलट कर नहीं आएगी। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। वहाँ पहुँचने के बाद जो हिसाब व किताब होगा उसकी ज़बान भी नहीं होगी। मैदान माशर में जो हिसाब व किताब होगा उसकी ज़बान का मतलब हम अपनी ज़बान से नहीं बोलेंगे, वो खुद ब खुद बोलेंगे। وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ خود ان کے اعضا جواب دیتے رہیں، ان کی آنکھیں جواب دیں گی، ان کی چمڑیاں جواب دیں گے، ان کے پیر اور ران جواب دیں گے۔ بعض مفسرین نے، علماء نے لکھا ہے، سب سے پہلے جو چیز جواب دینا شروع کرے گی وہ ران ہے، یہ بائیں ران یہاں سے شروع ہوگا، یہ بولنا شروع کرے گی کیا کیا ہوا، تو یہاں سے سلسلہ شروع ہوگا۔ یاسین، سورہ یاسین میں ہے، الیوم نختم علی افواہہم، ہم تو اسے بند کر دیں، سیل لگ جائے، یہ نہیں بول سکے۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، ان کے ہاتھ گفتگو کریں، وتشہد ارجلہم، ان کے پیر گواہی دیں گے، بما کانوا یکسبون، جو کچھ وہ کیا کرتے تھے۔ اس کا ڈر پیدا کرنا، اس کی فکر پیدا کرنا، یہ احساس ہمارے اندر پیدا کرنا کہ مر کر اس دنیا سے ہمیں واپس جانا ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس کا حساب و کتاب ہمیں دینا ہے، اس کی تیاری ابھی یہی کرنا ہے۔ امتحان کی مثال تو ہمیشہ دی جاتی ہے، جب امتحان گاہ میں پہنچ گئے، اب آپ کتاب نہیں کھول سکتے، اب آپ پڑھ نہیں سکتے، اب وہاں جو کچھ پچھلا گزرا اسے لکھنا ہے، اور یہاں کامیاب ہوئے تو آپ کی زندگی کی محنت کامیاب ہوئی، یہاں اگر ناکام ہو گئے تو ہمیشہ کے لیے ناکام ہو گئے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو نیک ہدایت، نیک توفیق نصیب فرمائے، اپنی جوانیوں کی قدر و قیمت کو جاننے اور اس کی صحیح، اسے صحیح راہ پر لے کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور موجودہ حالات میں اللہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ رحم کے، کرم کے، فضل کے فیصلے عطا فرمائے، اور جہاں جہاں بھی حالات ناسازگار ہیں اور بگڑے ہوئے ہیں، اللہ رب العزت اپنی قدرت سے ان کو درست فرمائے۔ اس لیے کہ اللہ کی قدرت کے بغیر کوئی چیز کام نہیں کر سکتی۔ اسباب اپنی جگہ ہیں، لیکن ایک مومن و مسلمان کا ایمان، اس کا یقین اسباب پر نہیں، مسبب الاسباب پر ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت جب فیصلہ فرما دیں گے کہ اسے ختم ہونا ہے، تو اللہ رب العزت اپنی ایک رحمت کی بارش میں دھل دیں گے سارے وائرس، سارے وہ جراثیم اور سارے اس کے، یہ سب ختم ہو جائیں گے۔ لیکن اللہ کا فیصلہ ہونا ہے، اللہ تعالیٰ اسے واپس لیں گے تو پھر وہ واپس جائے گا۔ جیسے پچھلے قوموں کے عذابوں کے سلسلے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ بنی اسرائیل پر جو عذاب آتے تھے، ف
فارسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات. یہ مسلسل کئی عذاب ان کے اوپر آئے, اور مفسرین لکھتے ہیں کہ ہر عذاب کے بیچ میں اللہ ایک ہفتے تک وہ عذاب رہتا تھا, ایک ہفتے تک مسلسل, اور ہر عذاب کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے ایک مہینے کا یعنی تین ہفتے اور مزید گیپ اس کا فاصلہ ہوتا تھا. یہ سمجھ جائیں, درست ہو جائیں. عذاب آتا, فارسلنا علیہم الطوفان, طوفان آیا, حضرت موسیٰ سے گزارش کی گئی آپ دعا فرما دیں اللہ بارش کو ختم کر دے, یہ طوفان ختم ہو جائے, تو دعا فرمائی رک گئی, ایک ہفتے تک چلتی رہی ہے, ایک ہفتے کے بعد رک گیا, سب درست ہو گیا, کھیتی باڑیاں صحیح ہو گئیں, سب ہو گئیں, تو اب کہنے لگے کہ ہم نے اپنی محنت سے, اپنی ترتیب سے, اپنی ترکیب سے, اسے تدبیر سے بچا لیا, تین ہفتے میں یہ آزمائش چلی. اچھا ایسا ہے, تو پھر چوتھے ہفتے میں یعنی اگلے مہینے کے شروع میں پھر دوسرا عذاب. والجراد, اللہ تعالیٰ نے ٹڈیاں بھیج دی, غول کے غول, ہزاروں کی, لاکھوں کی تعداد میں. پھر اس کی معافی تلافی ہوئی, آپ دعا کر دیں, ایک ہفتہ یہ عذاب چلا, معاف ہوا, تین ہفتے تک پھر اب ان کے اندر پھر وہی رفتار بے ڈھنگی, تو پھر اللہ کا عذاب آیا. ایسے ایسے عذاب آئے کہ خون کا جو عذاب ہے, دم دم خون کا جو عذاب ہے, یہ خون کا عذاب ایسا کہ پکی پکائی چیزیں گھر میں تازہ رکھی جائیں برتن میں, گوشت بنا کر رکھا کھولا تو خون, چاول بنا کر رکھا کھولا تو خون, جو چیز بھی تیار کر کے پانی بھر کر پانی رکھا گیا ڈبے میں, صبح کو کھولا گیا تو پورا پانی خون, نہ کھانے کی کوئی چیز, نہ پینے کی کوئی چیز, سب کو اللہ تعالیٰ نے خون میں بدل دیا. حتیٰ کہ ان ظالموں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یوں کر دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جو آپ کے ساتھی تھے, ان بنی اسرائیل کو اللہ نے اپنی رحمت سے اس عذاب سے محفوظ رکھا تھا, جو ماننے والے تھے وہ محفوظ تھے, تو ان کے دسترخوان پر روٹی روٹی رہتی تھی, گوشت گوشت رہتا تھا, چاول چاول رہتا تھا, پانی پانی رہتا تھا. اب یہ ظالم ایسے ہیں کہ اپنے گھر کا تو سب کچھ ان کا خون ہو چکا ہے, تو ان کے دسترخوان پر آ جاتے کہ چلو ان کے پاس کھا لیں, اس لیے کہ کھائے نہیں پیے نہیں, پورا خون بن گیا ہے. ان کے پاس ان کے دسترخوان پر آ کر بیٹھتے, یہاں کھاتے, تو لقمہ دسترخوان سے روٹی کا اٹھایا جاتا, منہ میں پہنچ کر خون ہو جاتا. پانی دسترخوان پر بنی اسرائیل کے یعنی حضرت موسیٰ کے معنی ایمان والوں کے دسترخوان سے پانی گلاس میں لیا جا رہا ہے, منہ میں لیا گیا تھا خون. اللہ کا کتنا بڑا خطرناک عذاب, کیسے غضبناک عذاب. تو کیا صورتحال تو کچھ ایسی ہی ہے, اسے چھو تو وائرس, اسے چھو تو وائرس, یہاں ہاتھ لگاؤ اسے پکڑو, پیسوں میں وائرس, آدمی میں وائرس, جگہ میں وائرس, ڈر ہی ڈر ہے, خوف ہی خوف ہے, ایک طرح کا ایسا ماحول. اللہ ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے, یہ سب ہمارے لیے عبرت کی چیزیں ہیں, اور رجوع اللہ کے لیے ہیں, اور اللہ سے معافی اور توبہ و استغفار کرنے کی وہی باتیں ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس آخری عشرہ بلکہ آخری عشرے کے آخری دنوں کی صحیح قدر کر لینے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس میں کسی طرح کی کوتاہی اور غفلت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری زندگی سے یہ لمحات نکل جائیں اور پھر ہم کفے افسوس ملتے رہیں اور پھر وہ وقت واپس ہمارے پاس لوٹ کر نہ آئے. دیکھیے نوجوانوں سے ایک اور گزارش یہ ہے کہ اپنے حقوق کی ادائیگی میں فکر کریں, حقوق کی ادائیگی کی فکر کریں. حقوق جب پکے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے عذاب نہیں بھیجتے. ظلم جب بڑھتا ہے, حق تلفیاں زیادہ ہونے لگتی ہیں, تو اللہ رب العزت عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں. نماز نہیں پڑھتے, ہاں یہ بھی نافرمانی ہے, یہ مسئلہ الگ ہے, چونکہ یہ اللہ کی ذات کی عبادت کا معاملہ ہے, اللہ کی ذات کی عبادت کا معاملہ ہے. جب بندہ اپنے ظلم میں بندوں کے حقوق میں مداخلت شروع کر دیتا ہے, یہ ظلم اپنے نفس سے بڑھ کر, نماز کا چھوڑنا میری ذات کا ظلم ہوا, میرے نفس پر ظلم ہوا, روزے کا چھوڑ دینا میرے نفس پر ظلم ہوا, جب بندہ اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے تو اس کی سزاؤں کی کیفیتیں الگ ہوتی ہیں. جب بندہ اللہ کے بندوں کے ساتھ ظلم کرنا شروع کر دیتا ہے, ان کے حقوق کی حق تلفی ہونی شروع ہوتی ہے, تو اللہ کے عذاب کا انداز بدل جاتا ہے. تو یہ جو عذاب آتے ہیں حق تلفی کی بنیاد پر آتے ہیں.
कितने नौजवान ऐसे हैं जो अपने माँ बाप के नाफरमान बन चुके, माँ बाप की, वालिदैन की उनके पास कोई कदर नहीं, कोई अहमियत नहीं, और उनके पास उसका कोई एहतराम नहीं, कोई इज्जत नहीं। माँ बाप को वो बस अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह माफ़ फरमाए। ये लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए मुझे, लेकिन बहुत झिझक कर मैं बोल रहा हूँ कि अपनी जूतियों की भी हैसियत नहीं रखते। जबकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वो पूरा किस्सा सूरह यूसुफ़ में जो बयान किया गया आखिर में, फलम्मा दखलू अला यूसुफ आवा इलैहि अबवैहि, जब सब के सब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास मिस्र में आए तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन सब को अपने करीब बुला लिया। वरफ़अ अबवैहि अलल अर्श, और अपने वालिदैन को अपने साथ ऊपर बिठाया, अर्श पर, तख्त पर, अपने तख्ते शाही पर बिठाया वालिदैन, और भाइयों को सबको करीब में बुलाकर सामने बिठाया। ये मकाम है वालिदैन, जिनके पैरों तले जन्नत है, जिनके कदमों के नीचे अल्लाह ताला ने हमारी जन्नत रखी है, और हम उनकी हैसियत अपने घरों में अगर अपने जूतियों बराबर कर दें तो अल्लाह का गज़ब आएगा कि नहीं आएगा, अजाब आएगा कि नहीं आएगा। माँ बाप देखिए, इसी को ले लीजिए, रमज़ान की तीन बद्दुआओं में जो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन फरमाई, ये भी है उसमें कि जो अपने माँ बाप का नाफरमान है, जो अपने वालिदैन का नाफरमान है, अल्लाह की लानत हो उसके ऊपर, तो आपने फरमाया आमीन आमीन। शबे कदर जैसी मुबारक रात, और ऐसी जितनी रातें आती हैं, शबे बारात गुजर चुकी, ऐसे अहम मौके हैं, ऐसी अहम रातें जिसमें अल्लाह ताला मगफिरत का ऐलान फरमाते हैं, और खुले आम मगफिरत होती है, करोड़ों इंसानों को अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ाद करते हैं, माफ़ी का ऐलान फरमाते हैं, ऐसे वक्त में जिन लोगों की मगफिरत और बख्शिश नहीं की जाती, हदीसों में बार बार घुमा घुमा कर, फिरा फिरा कर ये लफ्ज़ आता है, आकुन लिवालिदैन, अपने वालिदैन का नाफरमान, अपने वालिदैन के नाफरमान की मगफिरत नहीं होती, उसकी बख्शिश नहीं होती। शब बारात भी गई, शब कदर भी गई, रमज़ान भी गया, सारी चीज़ें गुजरती रहीं, इसकी मगफिरत और बख्शिश नहीं हो। इसलिए नौजवान तबके में इस बात का भी एहसास लाना बहुत ज़रूरी है कि अपने बड़ों की कदर करें, अपने बड़ों की इज्जत करें, उनका एहतराम करें, उनके उनके राय मशवरे को अपने लिए मशाल राह बनाएं, और अपने वालिदैन की इज्जत और उनकी कदर करें, उनका एहतराम करें, कि इनके ज़रिए से हमारी जन्नत है, इनके ज़रिए से हमारे मरतबे हैं। हज़रत उवैस क़रनी रहमतुल्लाहि अलैह बल्कि रज़ियल्लाहु अन्हु भी कहते हैं, उलमा ने लिखा है आपको बग़ैर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और दीदार के भी रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबा ही की फहरिस्त में शामिल किया जाता है, हालांकि कायदे और ज़ाब्ते के एतबार से आप ताबई हैं, कायदे और उसूल के एतबार से आप ताबई हैं, लेकिन उनकी सहाबियत का जो मकाम नहीं पहुंच सके, वो उसकी वजह उनकी वालिदा की खिदमत थी, उनकी माँ की खिदमत थी। वालिदैन की इताअत व फरमाबरदारी कितनी अहम ज़रूरी है, मसाइल तो इसके पीछे भी बहुत सारे हैं कि माँ बाप की इताअत व फरमाबरदारी किस हद तक लाजिम और ज़रूरी है। तो बहरहाल कहते कहते बात फिर भी लंबी ही हो गई, अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए, और ये जो एक मुबारक सिलसिला उम्मत सोशल ग्रुप की तरफ से शुरू किया गया है, अल्लाह ताला शुरू किया बल्कि आधे से ज़्यादा इसका सिलसिला गुजर चुका है, उम्मीद है कि बहुत से हज़रात ने इससे इस्तेफादा किया होगा। अल्लाह ताला एक बात भी अगर हमारे दिल में डाल दे इसके ज़रिए से, जो बात दूर दूर तक पहुँच रही है, कोई एक बात भी हमें समझ में आ जाए, कोई एक बात भी हमारे दिल में लग जाए, और हमारी ज़िंदगी की करवट बदल जाए, और उससे हमारे लिए क्या हो जाए, खैर का रास्ता खुल जाए, अल्लाह की तरफ से हिदायत के फैसले हो जाएं, तो बस हमारे लिए इंशाल्लाह दुनिया और आखिरत की कामयाबी हो सकती है। मैं इन हजरात की तहसीन भी करता हूं, और आपको मैं क्या आपकी तारीफ भी और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं कि आपने इस बात की फ़िक्र की और कोशिश की कि जबकि लोग अपने आप में बिल्कुल मस्त मगन हैं, किसी को किसी का कोई फ़िक्र नहीं है, तो ऐसे वक्त में इस आवाज़ को और बात को दूर दूर तक पहुंचाना
और लोगों को इसकी तरफ रागिब करना और मुतवज्जह करना, ये जो कोशिश की गई अल्लाह ताला इसको कामयाब फरमाए और उसके सही नताइज हमें नसीब फरमाए। जिसका रमज़ान अच्छा हुआ उसका अगला अगला पूरा साल भी अच्छा हो सकता है। बुज़ुर्गों ने लिखा है जिसका रमज़ान अच्छा गुजरा उसका अगला साल यानी अगले 11 महीने इसकी बरकत से अच्छे गुजरते हैं, बल्कि हो सकता है पूरी ज़िंदगी अच्छी गुजर सकती है। अब रह गए चंद दिन, जो गुजरा गुजरा, अब हम अल्लाह की तरफ करीब हो जाएं, अब भी माफ़ी मांग लें, अब भी अपने नियतों को दुरुस्त कर लें, तो अल्लाह ताला इसके फैसले बदल सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। जी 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 बिल्कुल बरमौका चीज़ है ये कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा सदमा, एक बहुत ही ज़्यादा गम और दुख और सदमे वाली बात यह है कि हिंदुस्तान की बल्कि पूरे आलम इस्लाम की एक मायानाज इल्मी शख्सियत, एक ज़बरदस्त मुहद्दिस और एक ज़बरदस्त फ़कीह, जिनको अल्लाह ताला ने ऐसे तफक्कु की सलाहियत अता फरमाई थी कि अच्छे अच्छे वहाँ तक नहीं पहुँच पाते थे, अल्लाह ताला ने हज़रत मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह कुद्दिसल्लाहु सिर्रहु नव्वरल्लाहु मरकदहु वबर्रदल्लाहु मज़जाअहु, अल्लाह ताला ने हज़रत को वो मलका और सलाहियत अता फरमाई थी। बैक वक्त आपकी ज़बान और आपका कलम दोनों और दर्स व तदरीस का अंदाज़ इतना निराला और समझाने का इफ़हाम का तरीक़ा इतना सादा और इतना मुरत्तब और मुनज़्ज़म, एक बात को लेकर जब आप सबक में समझाने लगते तो गोया ऐसे महसूस होता कि हम दुनिया भूल चुके हैं, कान हज़रत की तरफ लग गए। हज़रत से तिर्मिज़ी जिल्द अव्वल पढ़ने का शर्फ़ मुझे भी हासिल हुआ और इसी तरह हुज्जतुल्लाह बालिगा हज़रत से मैंने पढ़ी है और हज़रत ने हुज्जतुल्लाह की जो शरह फरमाई रहमतुल्लाह वासिया के नाम से, उर्दू में हज़रत ने उसकी शरह फरमाई, उसकी पहली जिल्द जब तैयार हो गई थी तो हज़रत ने अपने दस्ते मुबारक से वो जिल्द हमें हदीयतन अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह तो हज़रत का मैसूर भी सफ़र हुआ है, वैसे इस शहर में भी हज़रत का वरूद मसूद हुआ था। हम सब हज़रत के इंतकाल पर बहुत ही ज़्यादा गमगीन हैं और वाकईतन पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत बड़ा खला है, एक बहुत बड़ा ऐसा नुकसान है कि जिसकी तलाफ़ी बस अल्लाह ही अपने कुदरत से कर सकते हैं। और वाकईतन कल जब हज़रत के इंतकाल की खबर पहुँची तो एक अजीब सा महसूस हो रहा था कि एक बहुत बड़ा कुतुब खाना दफन हो गया, एक बहुत बड़ा कुतुब खाना दफन हो गया। वाकईतन अल्लाह ताला ने सारे हर फन में अल्लाह ने हज़रत को महारत अता फरमाई थी। अल्लाह ताला हज़रत की इल्मी खिदमात को कबूल फरमाए। आपने दारुलूम मोहतमिम साहब दारुलूम देवबंद के मोहतमिम साहब ने, मुफ्ती अबुल कासिम साहब नौमानी दामत बरकातुहुम ने आपके लिए जो ताज़ियती ख़त लिखा आपके फरजंदान को, उसमें ये जुमला लिखा है कि आप फना फिल इल्म थे, आप फना फिल इल्म थे, तो पूरी तरह इल्म में आप फना हो चुके थे। वाकईतन बात ऐसी ही थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत के दरजात को बुलंद फरमाए। ये हमारे लिए बहुत ही बदनसीबी की बात हुई कि हम हज़रत के जनाजे में शरीक नहीं हो सके, हालात कुछ ऐसे थे। अल्लाह ताला हम सब की तरफ से हज़रत वाला को जज़ाए खैर अता फरमाए और आपके दरजात को बुलंद फरमाए और आपकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए और आला इल्लियीन में जगह नसीब फरमाए और आपके तमाम पसमानदगान को, फ़र्जंदों को और आपके पसे कुछ जो भी हैं हज़रत के तमाम को अल्लाह ताला समरे जमील अता फरमाए और पूरी उम्मत मुस्लिमा को आपका नेमल बदल नसीब फरमाए। आमीन वाखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत एक तकाज़ा इधर बार बार आ रहा है इसमें लाइव में कि ईद की नमाज़ के ताल्लुक से कुछ बताएं, बोलकर बहुत सवाल आ रहे हैं इधर। फिकर उम्मत जो पैगाम दे रहा है पैगाम जी, एक राय
बोलो बोलो आपकी जानिब से दियो मौलाना वेला बोले आपकी जानिब से दीजिए। अच्छा ये साथियों की तरफ से गालिबन ये ऐलान ये सवाल आ रहा है बार बार कि ईद की नमाज़ के सिलसिले में क्या हिदायत है। सबसे पहली बात तो यह है कि हज़रत अमीर शरीयत हज़रत मौलाना सगीर अहमद ख़ान साहब दामत बरकातुहुम अम्मत फ़ुयूज़ुहुम की तरफ से जो वहाँ के उलमा ने मिलकर आपसी मशवरे के साथ इस बात को तय किया है कि चूँकि हालात ऐसे हैं कि इसमें ईदगाह और मस्जिद में पहुँच कर नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं है, ईद की नमाज़ पढ़ने की ईदगाह और मस्जिदों में इजाज़त नहीं है, तो हज़रत ने तो ये ऐलान फरमा दिया है कि जिस अमले को इजाज़त पहले से है नमाज़ पढ़ने की, चार पांच अफराद जो मस्जिद के वो जो नमाज़ पढ़ रहे हैं, जुमा पढ़ रहे हैं जो भी, तो बस वो हज़रात वो अपने तौर पर उसे पढ़ ले सकते हैं, बाकी हज़रात अपनी अपनी जगह अपने मकाम पर नफिल नमाज पढ़ लें। इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ फतावे भी आ गए, मुख्तलिफ़ राय भी आ गई, इसलिए हमारा मशवरा यहाँ का ये है कि शहर मैसूर के अहम उलमा जुड़कर इस सिलसिले में कोई एक राय कायम करें, फिर उसके बाद उसे उम्मत तक पहुँचाएँ, इंशाल्लाह ईद से पहले पहले इसके सिलसिले में आप तक ये इत्तला पहुँचा दी जाए। वैसे अगली मजलिसें भी हैं आपकी, दो मजलिसें तो, जी जी, तो हो सकता है उसी में आप तक ये चीज़ लाइव इसी के ज़रिए से आप तक पहुँचा दी जाए। इसमें एक बात तो ज़रूर अर्ज़ करूँ कि इसे इंतशार का ज़रिया ना बनाएं, इसे इंतशार का ज़रिया ना बनाएं, पहले से हम ईद से महरूम हो रहे हैं, फिर इसे आपसी इख्तलाफात, खींचतान और झगड़ा और इस तरह की चीज़ें और ज़बरदस्ती, ये सब अच्छी चीज़ नहीं है। उलमा की तरफ से जिस चीज़ की हिदायत दी जाए हम उसे अपने लिए खैर समझकर खुशी के साथ कबूल कर लें, खुशी के साथ कबूल कर लें, इसमें ज़िद्दी या फिर क्या कहते हैं अपनी ख्वाहिश को पूरा करने का तकाजा और मसला नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको इत्तबा नसीब फरमाए, इत्तबा के साथ चलने की तौफीक अता फरमाए। आपकी आवाज़ जर्मनी कनाडा से माशाल्लाह भी अच्छा सुन रहे हैं, वही तो बात है कि हम दूर दूर तक पहुँचा रहे हैं। दुआ होगी इंशाल्लाह बैठ जाएंगे हमारे साथ ही, जितने दुआ होगा नहीं बात मैं ये पूछ रहा था الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد كما انت اهله فصلي على محمد كما انت اهله واصنع بنا ما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله فانك انت اهل التقوى واهل المغفره اللهم لك الحمد لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله ولك المجد كله إليك يرجع الأمر كله علانيته وسره أنت المستعان وعليك البلاغ أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه بعدد معلوم لك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك يا أرحم الراحمين ولا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا أحصي ثناء عليك
أنتك ما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ خطاؤں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، اللہ گناہوں کا ایک بہت بڑا بوجھ لے کر آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، اللہ اس رات کی حقیقت کو آپ بہتر جانتے ہیں، اللہ یہ رات بہرحال آپ کی مخلوق ہے، اللہ ہو سکتا ہے یہی شب قدر ہو سکتا ہے یہی لیلۃ القدر ہو، اللہ ہمیں لیلۃ القدر کی ساعتیں نصیب فرما، اس کا قیام نصیب فرما، اس کی عبادتیں نصیب فرما، اس میں توبہ اور استغفار نصیب فرما، اللہ گناہ کرتے کرتے خود اپنے گناہوں سے بیزار آ چکے ہیں، اللہ گناہوں کا بوجھ ہمیں دباتا جا رہا ہے، اللہ اس کا احساس بھی ہمارے اندر سے ختم ہوتا جا رہا ہے، اللہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیسا کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، اس کا احساس بھی ہمارے اندر سے ختم ہو چکا ہے. اللہ اس مبارک موقع پر آپ کے سامنے بالکل کھلے دل کے ساتھ اپنے گناہوں کا اعتراف اور اقرار کرتے ہوئے معافی کی امید لے کر ہاتھ اٹھائے ہیں، اللہ اپنے فضل سے معاف فرما، اپنے کرم سے معاف فرما، چند آپ کے بندے اکٹھا ہوتے ہیں اور آپ سے توبہ اور استغفار کرتے ہیں، اللہ آپ کی ذات کو حیا آنے لگتی ہے کہ ان کو خالی ہاتھ واپس بھیجا جائے، اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، اللہ ہم آپ کے سامنے کچھ پیش کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، اللہ آپ سے اعتراف اور اقرار کے ساتھ آپ سے معافی لے کر جانے کے لیے بیٹھے ہیں، اللہ ہم سب کے لیے معافی نصیب فرما. پتہ نہیں یہ آواز کہاں کہاں تک پہنچ رہی ہے، کتنے لوگ اس آواز پر آمین کہہ رہے ہیں، اللہ سب کے لیے مغفرت اور بخشش نصیب فرما، اللہ پوری امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما، سب کے لیے بخشش کا پروانہ نصیب فرما، اللہ آپ معافی کو بہت پسند کرتے ہیں، اللہ معافی کو بہت پسند کرتے ہیں، اللہ معافی کو بہت پسند کرتے ہیں، اللہ ہماری معافی کو قبول فرما، ہماری معافی کو قبول فرما، ہمارے استغفار کو قبول فرما، اللہ استغفار کرنے کی بھی ہمت و جرات نہیں ہے، بس آپ ہی کے رحم کے محتاج ہیں، اللہ چونکہ آپ کا آپ کی رحمت آپ کے غضب پر غالب ہے، اللہ آپ کی رحمت بہت وسیع ہے، اللہ اسی امید سے ہاتھ اٹھائے ہیں، اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دیجیے، اللہ آپ تو بہانوں سے معاف کرتے ہیں، اللہ آپ کے لیے تو بہانوں کی بھی ضرورت نہیں ہے، اللہ آپ تو ویسے بھی معاف کر سکتے ہیں، اللہ ویسے بھی معاف کر سکتے ہیں، اللہ بہانے کے لیے بھی ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے، اللہ بالکل خالی ہاتھ ہیں، بالکل تہی دامن ہیں، اللہ امید لے کر آپ کے سامنے آ گئے ہیں، ہاتھ اٹھا دیے ہیں، اللہ اپنے فضل سے ہم سب کے لیے معافی نصیب فرما، مغفرت اور بخشش نصیب فرما، اللہ اب آپ کے سوا اور کس سے مانگ سکتے ہیں، آپ کے سوا اور کس کے سامنے سنا سکتے ہیں، اللہ نہ کوئی سننے والا ہے، نہ کوئی مدد کرنے والا ہے، نہ کوئی دیکھنے والا ہے، نہ کوئی پوچھنے والا ہے، حالات ہمیں بتا رہے ہیں، اللہ آپ کے سوا کوئی ہمارا مددگار نہیں ہے، کوئی ہماری سننے والا نہیں ہے، اللہ پوری امت مسلمہ کی مغفرت نصیب فرما، اللہ سب کے لیے بخشش کا سامان نصیب فرما، صغیرہ کبیرہ تمام غلطیوں کو معاف فرما، جانے انجانے میں کی ہوئی غلطیوں کو معاف فرما، اللہ رمضان بھی ہمارا کیسے گزرا وہ آپ ہی جانتے ہیں، اللہ آپ نے ہماری مغفرت کے لیے دیا تھا، ہماری بخشش کے لیے دیا تھا، اللہ اسے بھی ہم نے ضائع کر دیا، چند دن اس کے باقی رہ گئے ہیں، کچھ ساعتیں کچھ گھڑیاں اس کی باقی رہ گئی ہیں، اے اللہ اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ پچھلے رمضان کو معاف فرما، جو کچھ ہوا اے اللہ اسے معاف فرما، اے اللہ جو اچھا ہوا اسے قبول فرما، اے اللہ جو کوتاہی غلطی غفلت ہوئی اس کو معاف فرما، اے اللہ
بقیہ رمضان کو ہماری پوری زندگی کے لیے ایک بہتر انقلاب کا ذریعہ بنا. اے اللہ اس میں صالح انقلاب کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ ہر گناہ سے بچنا ہم سب کے لیے آسان فرما, نیکی پر چلنا ہم سب کے لیے آسان فرما. اے اللہ بہت سے گناہوں کو بھی ہم نیکی سمجھ کر کرتے چلے آئے ہیں, اے اللہ ہمیں اس کا احساس بھی نہیں, اس کا اندازہ اور پتہ بھی نہیں. اے اللہ اپنے فضل سے معاف فرما. اے اللہ نیکی کو نیکی کے طریقے سے کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنی زندگی کو بہتر بنانا ہم سب کے لیے آسان فرما. آپ کی رضا والی زندگی ہم سب کو عطا فرما. آپ کی خوشنودی والی زندگی نصیب فرما. آپ کی ناراضگی سے, آپ کے غضب اور غصے سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ آپ جب غصے میں آتے ہیں, آپ کا غضب جب اٹھتا ہے, تو اے اللہ ایک نہ دکھنے والی مخلوق بھی اے اللہ ہماری جان کا ذریعہ بن سکتی ہے, اے اللہ ہماری جان لے سکتی ہے. اے اللہ پوری دنیا اس وقت اے اللہ کرونا وائرس میں مبتلا ہو کر پریشان ہے, اے اللہ بے حد پریشان ہے. اے اللہ یہ آپ کی طرف سے غضب اور غصے کی لہر ہے. اے اللہ ہم سب توبہ کرتے ہیں, معافی کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ اسے ختم ہونے کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ آپ کے حکم سے یہ آیا ہے اور آپ ہی کے حکم اور اجازت سے یہ جائے گا. اے اللہ اپنے فضل کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ انسانوں پر رحم فرما. اے اللہ ہر 2 منٹ پر آدمی جا رہا ہے, ہر 5 منٹ پر لوگ مر رہے ہیں. اے اللہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ موت کا شکار ہو رہے ہیں. اے اللہ اپنے فضل کے فیصلے عطا فرما, کرم کے فیصلے نصیب فرما. اے اللہ رحم کے فیصلے عطا فرما, اس وبا اور اس پریشانی سے نجات اور چھٹکارا نصیب فرما, تمام وبائی امراض سے حفاظت نصیب فرما, مختلف قسم کی بیماریوں سے حفاظت نصیب فرما. اے اللہ سب سے بڑھ کر آپ کے غضب اور غصے سے ہم سب کی حفاظت نصیب فرما, آپ کی رضا اور خوشنودی کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ جو کچھ کہا سنا گیا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. جو خیر کی بھلائی کی بات ہماری زبانوں سے نکلی, اے اللہ اس بھلائی کی بات کو قبول فرما. اے اللہ اس میں جو کچھ بھی شر ہوا, اے اللہ اس سے حفاظت نصیب فرما, معافی کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ ہماری تمام حاجات خیر کا غیب سے تکفل نصیب فرما, غیب سے انتظام نصیب فرما. اے اللہ آپ کے بہت سے بندے ایک ایک دن کی روزی کے لیے پریشان ہیں, ایک ایک دن کی روزی کے لیے پریشان ہیں. اے اللہ یہ نظام تو صرف اور صرف آپ کی قدرت سے چلتا ہے. اے اللہ سب کے لیے خیر و برکت کے فیصلے عطا فرما, روزی میں برکت نصیب فرما, روزی کے ذرائع آسان فرما. جو چیزیں بند ہو گئی ہیں, راستے مسدود ہو گئے ہیں, اے اللہ ان کو اپنی قدرت سے واپس کھلنے کے فیصلے عطا فرما, آسانیاں اور سہولتیں نصیب فرما, بیماروں کو صحت تندرستی اور سلامتی نصیب فرما, ہر چھوٹی بڑی تمام بیماریوں سے نجات نصیب فرما. اے اللہ ہر چھوٹی بڑی بیماریوں سے حفاظت نصیب فرما, لا علاج بیماریوں سے حفاظت نصیب فرما, دوسروں کے عاجز اور مجبور کر دینے والی بیماریوں سے حفاظت نصیب فرما, بستر پر ڈال دینے والی بیماریوں سے حفاظت نصیب فرما, عافیت کے خیر کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ آپ اپنے بنائے ہوئے بندوں کی کمزوری کو بھی جانتے ہیں. اے اللہ ان کی ساری چیزوں سے آپ واقف ہیں. اے اللہ ہم بہت کمزور ہیں, اپنی کمزوری کا اعتراف اور اقرار کرتے ہوئے آپ سے خیر کی اور بھلائی کی اور عافیت کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ خیر کے فیصلے عطا فرما, تمام امت کے اندر جتنے بھی بیمار ہیں سب کو صحت و تندرستی نصیب فرما. اے اللہ جن کے لیے دعا کرنا ہمارا حق ہے, یا جو دعاؤں کی امید رکھتے ہیں, یا جو درخواست کرتے ہیں, یا دور دور تک اس آواز پر جو دعا کے لیے آمین کہنے پر بیٹھے ہیں, اے اللہ سب کے حق میں قبول فرما, سب کے لیے خیر کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ ہم میں سے جو بھی مقروض ہوں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکل صورتیں پیدا فرما, جو مجبور ہوں ان کی مجبوریوں کو ختم فرما, جو بے روزگار ہوں انہیں حلال روزی کے ذرائع نصیب فرما. اے اللہ خصوصاً امت مسلمہ میں نوجوانوں کی بھرپور حفاظت فرما, ہمارے نوجوان بچے اور بچیوں کی حفاظت فرما, ان کے ایمان کی حفاظت فرما, ان کے اخلاق و کردار کی حفاظت نصیب فرما. اے اللہ ان کے مستقبل کو روشن اور تابناک فرما, امت کا ایک بہترین فرد بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ معاشرے کا ایک بہترین حصہ بننے کی توفیق نصیب فرما, اپنے اخلاق اور اپنے کردار, اپنے علم کے ذریعے سے انہیں اسلام کی صحیح نمائندگی کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اسلام کی صحیح نمائندگی کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ نوجوان نسل کی بھرپور حفاظت فرما. اے اللہ جن نوجوان بے نکاح ہیں, اے اللہ ان سب کے لیے نیک صالح جوڑے نصیب فرما, ان کے لیے نکاح کی زندگی آسان فرما, ہر رکاوٹ اور پریشانی کو دور فرما. پتہ نہیں کتنے ماں باپ اس سلسلے میں پریشان ہیں, اے اللہ سب کی پریشانیوں کا حل نصیب فرما. نوجوان بچے اور بچیوں کے لیے نیک صالح جوڑے نصیب فرما. اے اللہ ان کو بھی آپ ہی مقدر کرتے ہیں, آپ ہی اپنی طرف سے فیصلہ فرماتے ہیں. اے اللہ خیر کے فیصلے عطا فرما. اے اللہ ہمارے تمام مرحوم
المظلومین کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، اے اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ایمان پر، کلمے پر ان کی موت ہوئی ہے، اے اللہ کلمہ توحید پر وہ دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اے اللہ ان سب کی مغفرت نصیب فرما، اے اللہ ان کی قبریں آپ جانتے ہیں، اے اللہ ان کی روحیں آپ کے قبضے میں ہیں، اے اللہ ہماری طرف سے ان سب کی روحوں کو اے اللہ جزائے خیر عطا فرما، اے اللہ ان کی قبروں میں راحت اور سکون نصیب فرما، اے اللہ اگر ان کی مغفرت ہو چکی ہے تو ان کے درجات کو بلند فرما، اے اللہ اگر ان کی قبروں میں اے اللہ اگر تکلیف اور پریشانی کی کیفیت ہے تو اپنے فضل و کرم سے ان کے عذاب کو ہلکا فرما، ان کی قبروں کے اندر اے اللہ رحمت کے فیصلے عطا فرما، ان سب کی قبروں کو تاحد نظر کشادہ فرما، اے اللہ قبروں کے اندر کشادگی نصیب فرما، ان کی قبروں کو جنت کا بغیچہ بنا، اے اللہ جہنم کا گڑھا بننے سے حفاظت نصیب فرما، اے اللہ ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے خاندان والوں میں، ہمارے جاننے والوں میں جتنے لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے، اے اللہ ان سب کی مغفرت کے فیصلے عطا فرما، اے اللہ حضرت مفتی سعید احمد صاحب رحمت اللہ علیہ کی مغفرت فرما، حضرت کے درجات کو بلند فرما، حضرت کی قبر کو نور سے منور فرما، اے اللہ حضرت کی قبر کو تحد نظر کشادہ فرما، حضرت کے شایان شان ان کے لیے بدلہ نصیب فرما، اے اللہ پوری امت کی طرف سے آپ کو جزائے خیر نصیب فرما، اے اللہ زندگی میں ہمیں ایسے کام کرنے سے حفاظت فرما جس سے شیطان خوش ہوتا ہو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو تکلیف پہنچتی ہو، اے اللہ ایسی حرکتوں سے ہم سب کی حفاظت نصیب فرما اور ایسے کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما جس سے شیطان نامراد ہوتا ہو، ذلیل اور رسوا ہوتا ہو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو خوشی اور تسلی پہنچتی ہو، اے اللہ ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ زندگی کے کتنے لمحات باقی ہیں وہ آپ جانتے ہیں، ہماری عمر کتنی ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اے اللہ ہمیں اپنی باقی زندگی کو، باقی عمر کو اے اللہ آپ کے حکموں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ خصوصاً امت مسلمہ میں سے جتنے بھی لوگ جہاں بھی دنیا کے کونے میں جس حالت میں بھی پریشانی کا شکار ہیں، اے اللہ ان سب کی پریشانیوں کا حل نصیب فرما، اے اللہ ان حالات میں مسلمانوں کے لیے خصوصاً جو تکلیف اور پریشانی کا باعث بنی ہوئی ہے، اے اللہ ان ساری چیزوں کو اپنے فضل سے دور فرما اور راحت کے، عافیت کے، خیریت کے فیصلے عطا فرما، اے اللہ جو مانگنا تھا، جو کچھ مانگا گیا اسے بھی قبول فرما، اے اللہ جو مانگنے سے رہ گیا ہو اپنے فضل و کرم سے اپنی شایان شان ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ ہم اتنے کمزور ہیں اپنی ضرورت اور حاجت کو خود بھول جاتے ہیں، آپ ایسے رب ہیں، ایسے خالق و مالک ہیں، ایسے پروردگار، ایسے پالنہار ہیں، ہر وقت پر وقت کے لحاظ سے آپ ہماری اپنی ضرورتوں کو پورا فرماتے ہیں، اے اللہ اپنے فضل سے ہماری تمام ضرورتوں کو پورا فرما، اے اللہ ہمیں علم و عمل کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ ہمیں علم نافع عطا فرما، عمل مقبول نصیب فرما، اے اللہ علم زار سے ہم سب کی حفاظت نصیب فرما، اے اللہ خرافات و بدعات سے اور غلط حرکتوں سے، سنت سے ہٹ کر چلنے سے ہم سب کی حفاظت نصیب فرما، اے اللہ ہمارے گھر کی عورتوں کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ ہمارے گھر کی عورتوں کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ ان کے حقوق کے سلسلے میں اور والدین کے حقوق کے سلسلے میں جو حق تلفیاں ہم سے ہو رہی ہیں، اے اللہ اس سے ہم سب کو سچی توبہ نصیب فرما اور صحیح راہ پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، اے اللہ ہماری اس دعا کو محض اپنے لطف و کرم سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی وسلم وبارک علی حبیبک سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین، وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، ہم حضرت والا کے ممنون و مشکور ہیں کہ ہماری مختصر سا دعوت پر آپ یہاں پر تشریف فرما ہوئے، اور اسی طرح تمام ناظرین و قارئین کے بھی ہم دل سے ممنون و مشکور ہیں، اور ایک اعلان یہ بھی کر دیتے ہیں کہ کل انشاءاللہ حضرت مولانا قاری فیاض احمد صاحب رشادی دامت برکاتہم کا بیان ہوگا، تو تمام ناظرین سے درخواست کی جاتی ہے کہ 10:30 وقت مقررہ پر آن لائن تشریف لائیں تاکہ آپ حضرت کے بیان کو بھی سماعت فرما سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔